मैं दनिश्टर श्यविर्वार, आप सभी के समख सक्षे छोपी करम हूं, तो सभी का सब्सक्रा प्यार और आशिवाद की सामना करती हूं मैं आप सभी के सामनी अपने देश के वीरों अपने लक्षा कर्णियों के लिए कुछ प्यांतिया प्रस्तों खणा जाती हूं एक सूत्र में हमें परोते उन भावनाओ को नवन शक्त गुरुवानी अजान करतनाओ को नवन अपने जिगर के तुकरे को जो सौब देती है राश्ड को अपने जीजर के टुकड़े को जो सौ बेटी है राश को हुम बहादुर बेटियों और माओं को रमन हुम बहादुर बेटियों और माओं को रमन खरी है जिर गमी हमसे खरी है जिर गमी हमसे की हम प्रेम होते है सदा जागी पल को मेंना इनने सपने सजोते है सदा आजागी कल्गों पे नहीं नहीं सब कर जोते हैं मत्स कर्याना कर्शे करते हुए कुछ पंगिया लगीरे अपने हाथों की बनाना हमको आता है लगीरे अपने हाथों की बनाना हमको आता है वह कोई और होंगे जो सदा किसमत पर रोते हैं वह कोई और होंगे जो सजा किसमत पर हो गए हैं जा यही है मेरी लेगनी सरत मदो रतधार बने बक्त पड़े तो शब्द करश्टे वीरो के हुंकार बने भारत मा की अरजन में अंदेरो काशे कार करे आप सभी यहां बैटे सभी लोग अंजान नहीं है कि आजकर बांगा दिश्ट क्या हो रहा है तो उनके उपर मैं कुछ पंतियां कहना चाहती हूं उनके उपर कुछ पंतियां देश ध्रोईयों के खातिर मेरी रचना तरवार बने आखे तरस्ति हर याली को आखे तरस्ति हर याली को बगिया लहूल मानँ वी प्रेम पे कीट सुनाओं कैसे धर्टी जब दी राज हुई प्रेम के कीट सुनाओं कैसे धर्टी जब दी राज हुई दस्ती है सूरज की किवने दस्ती है सूरज की किवने चांद जराता है मन को प्रेम के गीत सुनाओं कैसे धर्टी जब दी राज हुई प्रेम के गीत सुनाओं कैसे धर्टी जब दी राज हुई प्रेम के लिए एक माता पिता को अपनी बेटी के लिए कैसा अनुभव होता उसके लिए जिद उसकी हटीली है लड़की चैन चबीली है नादुप सा पंक है वो गुरिया रंगी रंगीली है चुपना चुपाना उसका मन मुसकाना उसका अचानक दबढ़ाना उसका आखें फिर दिखाना उसका वो एक दिया बाती है जिससे जिन्दगी जर्मगाती है मेरी लुक चैन चाती है जबेटी गले रख जाती है कुछ पंदिया राम पंदिर के उपर अगर वह जिससे जाती है अब हमसा बहुत भाकिशाली है कि हमारे इस काल में राम मंदर का निर्माण हुआ तो राम अंदर कोपफ़ मतियां राम मंदर की शोभा है न्यारी राम मंदर की हर कीर पर कडिकती है प्रभू कि छभी प्यारी-प्यारी फिर सदुन्हांपनिया योद्या मंद में आनंद दिये फिर से दुर्मन पनिया योद्या मत्या आनन दिया खुशने महा के लोग भोती खुशने महा के लोग भोती उनके अगरज आएं जो ही कलकल भैता सरीम नदी का उदगार कलकल भैता सरीम नदी का उदगार कना दवन जानकी मैं हन्मान परी सम्मिल मनाते प्रभु के आगमन का दियोगार तो नगरमन जानकी मैं हर्मान करी सम्मिल मनाते प्रभु के आगमन का दियोगार